हेलो गाइस, फाइनली आ चुके हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेकर के। जीएस मेडिकल हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है मेरा कास एस सिरप, जो कि आरोग्य वाटिका। यह एक हर्बल कफ सिरप है और आज हम बात करेंगे पुराने से पुराने खांसी, जो कि काफ़ी समस्या आते हैं आजकल हमारे गांव में, जो नहीं छूटता है। बट हमने यूज किया आरोग्य वाटिका का हर्बल कफ सिरप कास एस, जो कि आपको दिखाना चाहेंगे और उसके बाद आपको उसका साइड इफेक्ट के बारे में बताएंगे और यूज करने का तरीका भी बताएंगे। और पुराने से पुराने खांसी में काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हुआ है कास एस सिरप, जो कि आप देख सकते हैं, यह मेरा हाथ में है। यह एक हर्बल टॉनिक सिरप है जो कि आरोग्य वाटिका से है। इसका जो है मुलहठी एवं शहद के मिश्रण से बना है। यह एक अल्कोहल तथा कोडिन रहित कफ सिरप है, जो कि आपके सीने में जकड़न, निमोनिया, सर्दी, सर दर्द, माथा, जुकाम एवं आदि बीमारी में काम आते हैं। और पुराने से पुरानी खांसी में भी काफ़ी लाभदायक महत्वपूर्ण साबित हुआ है कास एस सिरप है। और जो है कि इसको सर यूज करने का तरीका आपको बताएंगे और साइड इफेक्ट के भी बारे में बताएंगे। आप लोग वीडियो में बने रहें। इसको यूज करने का तरीका है दोस्तों, आप आधी गिलास पानी गर्म कर लें और 2 ठिपी दवाई डाल दें, उसमें मिला दें और चाय की तरह पीना है आपको। बिल्कुल जैसे चाय पीते हैं हम लोग, 10 मिनट से 15 मिनट लग जाते हैं, उसी तरह से पीना है। आप ओनली 2 से 3 बार ही पिएंगे दोस्तों, तो आपको समझ में आ जाएगा। यह तुरंत अपना असर दिखाने लगता है, क्योंकि आयुर्वेदिक जो दवाई है दोस्तों, इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। इसलिए जड़ी बूटी दवाई कोई भी है दोस्तों, तो इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। और यह जो कास एस सिरप है, मेरा खुद से यूज किया हुआ सिरप है, जो हमने खुद, मेरे को बिलीव नहीं हुआ था, बट जब हमने यूज किया और मेरा पेशेंट यूज किया तो मुझे काफ़ी ही असर दिखने लगा। और अगर आप लोग को चाहिए सर, तो कमेंट में मेरा नंबर दिया हुआ रहेगा और उस पर आप लोग कमेंट करके ले सकते हैं सर। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।